कि साडा इत्थे आउण दा इह कारण आ भी साडा इत्थे विश्वास सी वीरे जो साडे पहला मेरे गुड़िया हुई है ना वो भी इत्थे आके ठीक हुई सी तां करके असीं इस बच्चे नूं भी इत्थे तां लैके आए साई हॉस्पिटल दे विच भी साडा डॉक्टर साहब ते रब जिन्ना विश्वास आ। पहलां सानूं एक वारी तां जदों बच्चा वेंटीलेटर ते लैके गए आ स्टाफ खड़ा कोले सारिआं नूं पता ही आ भी थोड़ा हो जांदा गा है ना भी सानूं कोई आस नहीं सी पर डॉक्टर साहब ने इन्ना हौसला दिता भी उन्होंने सानू भी एवें कह लो भी एक तरह फैमिली की तरह डील किया तो अज वो साडा बच्चा उन्होंने बिल्कुल एन 9/9 बिल्कुल सही करके साडी झोली पाया। वीरे इत्थे रहण दा कारण मैं तुहानूं यही दस रहा ना भी सानू इन्हां ते विश्वास ही एक परिवार की तरह गा। साई हॉस्पिटल साडे लई एक तरह का रब आ, ठीक है ना। मैं तुहानूं सीधी जी गल साफ करा क्योंकि तो फिर इत्थे रहण दा यही कारण आ साडा भी असीं इत्थे मैं सिर्फ बच्चे नूं उहदी फीड देण आउंदा हुंदा सी सवेरे फीड दे के मैं एक बारी बच्चा देखा तो उस तो बाद मैं वापस चले जाता सीगा इस करके सानू इन्हां ते भरोसा सीगा। तो वीरे बहुत ज़्यादा खुशी आ क्योंकि इनू मैं शब्दों च बयान नहीं कर सकता भी मेरे अंदर कितनी खुशी आ मैं फिर थोनू दस नहीं सकता। ठीक है अज बिल्कुल सही होके आपदे घरे जा रहा।